Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Aziza Munir, and today we will be talking about T distribution, or which is usually known as student T distribution, which is an extension of Z distribution or normal distribution, which we have already covered. Okay, now today what we'll be disclosing is that what actually is the purpose and concept of T distribution when already normal distribution is existing. When we have analyzed the sampling distribution, that when there is a sample selected from a population, then there might be a case, then there might be a chance that the selected sample might generate the right values or not the right values. So in that perspective, we have taken into consideration that Z is equals to X bar minus mu over sigma over n describes us the exact value जो कि हमने एक standard ratio के अंदर identify की थी. तो अगर already हमारे पास ये एक ratio जो है वो exist कर रही है, तो फिर t distribution की क्या ज़रूरत थी, क्या वजह है कि हम t distribution को introduce करते हैं और उसको stats के अंदर एक बहुत important analysis के अंदर हम शामिल करते हैं. तो what is the purpose of applying t-distribution in statistics, that is in quantitative analysis, that is something which we are about to disclose today. We'll be talking about the slight introduction of the topic, that what actually the t-distribution stands for. We'll be talking about the concept of degrees of freedom. Degree of freedom, जिस तरह हमने z के अंदर जब हम tabulated value देखते थे table के अंदर से, जो कि normal distribution के अंदर already exist करती है, तो बिल्कुल उसी तरह से हम degree of freedom भी analyze करते हैं. वो क्या होता है, वो confidence interval में किस तरह से शामिल होता है, और फिर confidence interval को हम hypothesis testing के अंदर कहाँ पर utilize करते हैं. फिर हम कुछ प्रैक्टिकल एग्जांपल्स उठाएंगे और उनको देखेंगे कि किस तरह से प्रैक्टिकल एग्जांपल्स के थ्रू हम टी डिस्ट्रीब्यूशन की एप्लीकेशंस देख सकते हैं, और एक स्लाइड सा कॉर्नर हम टच करेंगे क्लस्टर सैम्पलिंग के लिए. ओके, नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल द पर्पस एंड द यूज ऑफ टी डिस्ट्रीब्यूशन. The t-distribution is a distribution which is applied when n is greater than 30, and usually we are not known with the variance. Most of the times we are not fortunate enough to know the variance of population from which we select our random samples. जब भी हमारे पास population का variance given नहीं होता, meaning कि हमारे पास sample का variance तो या sample का mean तो given है, लेकिन हमारे पास population का overall जहाँ से हमने samples withdraw किए हैं, वहाँ से हमें variance नहीं पता, यानी कि overall population के अंदर कितना variation हो सकता है values के अंदर, या in the mean distributed values कितना हमारा from mean कितनी values variate करती हैं population के अंदर. अगर हमारे पास ये figure गिवन नहीं है, तो फिर इस केस में हम अप्लाई कर सकते हैं सैंपल स्क्वायर, यानी कि जो कि हमारे पास सैंपल का वेरिएंस है, हम उसकी मदद से जो एम्बिग्विटी है उसको क्लियर कर लेंगे, या जो कमी है पॉपुलेशन वेरिएंस की उसको हम ओवरकम कर सकते हैं. So that is something which is written over here, that most of the times we are not fortunate enough to know the variance of population from which we select our random samples. For samples of size n greater than or equals to 30 is a good estimate of sigma square, which is provided by calculating S square. Then in central limit theorem, we replace sigma square by S square as long as S square is a good estimator of sigma square. यहाँ पर हमने जब analyze किया कि हमारे पास जो values आने चाहिए, जो values है हमारे पास X bar की, if it is greater than or equals to 30, तो इसका मतलब ये है कि X एक reasonably, X bar जो है वो एक reasonably, sorry, X bar नहीं, यहाँ पर N होना चाहिए. If n is reasonably greater than and equals to 30, तो उस केस में हमारे पास जो नंबर, जो सैंपल साइज आता है, वो काफी बड़ा है, ठीक है? अगर वो काफी बड़ा सैंपल साइज है, तो उसमें अगर हम पापुलेशन वेरिएंस को, which is sigma square, replace कर देते हैं
सिग्मा स्क्वायर अगर हमारे पास गिवन नहीं है तो हम उसकी बजाय एस स्क्वायर से की वैल्यू से जो हमारे पास मौजूद होती है हम अपना मकसद पूरा कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए ज़रूरत इस बात की है कि हमारे पास जो सैम्पल साइज़ है वो 30 से बड़ा होना चाहिए। अगर वो 30 से बड़ा है या 30 के बराबर है तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास कंसिडरेबली एक बड़ा सैम्पल साइज़ है जिसकी बेसिस के ऊपर हम एस्टिमेट्स कर सकते हैं। टी डिस्ट्रीब्यूशन यूज बेसिकली वहाँ पर होता है जब हमने ओवरऑल एक कलेक्शन ऑफ डेटा के ऊपर एस्टिमेट्स रन करने हो कि ऑलरेडी टेबुलेटेड वैल्यू के अंदर ये जो वैल्यू है ये गिवन कर्व के अंदर किधर लाया करती है। अब जब हमारे पास सैम्पल साइज एक बड़ा नंबर है तो हमारे पास जब हम टेबुलेशन की बात करेंगे या ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन की बात करेंगे तो वो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी हमारे पास एक कर्व की फॉर्म में ही एग्जिस्ट करती है जो कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का कर्व है। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के कर्व में और टी डिस्ट्रीब्यूशन के कर्व में थोड़ा सा डिफरेंस है, वो क्या है हम थोड़ा सा अभी इसको एक्सटेंड करते हैं तो पता लगाएंगे कि टी डिस्ट्रीब्यूशन के कर्व में और नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के कर्व में कहाँ पर डिफरेंस आता है और उसकी एप्लीकेशन में क्या फ़र्क आता है। सो फार दो चीज़ें हमारे पास माइंड में रखने की बहुत अशद ज़रूरत है और वो ये कि टी डिस्ट्रीब्यूशन हम उस वक्त अप्लाई करते हैं जब हमारे पास पॉपुलेशन वेरियंस अननोन होता है। जब हमें पॉपुलेशन वेरिएंस नहीं पता तो हम सैम्पल वेरिएंस के थ्रू पॉपुलेशन वेरिएंस को एस्टिमेट कर लेते हैं या सैम्पल वेरिएंस के थ्रू हम अपनी डिजायरेबल कैलकुलेशंस जो हैं वो कंडक्ट कर लेते हैं विद द हेल्प ऑफ द फॉर्मूला ऑफ टी डिस्ट्रीब्यूशन। लेकिन उस केस में हमारे पास एन विच इज द सैम्पल साइज शुड बाय ऑल मीन्स बी ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 30, क्योंकि अगर वो लेस देन 30 आता है तो हमारे पास राइट एप्लीकेशन सेंट्रल लिमिट थ्योरम की नहीं हो सकती। और सेंट्रल लिमिट थ्योरम ही अप्लाई होता है उस वक्त जब हमारे पास डेटा का साइज जो है वो बड़ा हो जाता है और डेटा के बड़े साइज के डेटा के ऊपर हम बेहतर एस्टिमेट्स या बेहतर इन्फरेंसेस जो है वो ड्रॉ कर सकते हैं। तो देयरफॉर द सेंट्रल लिमिट थ्योरम इज एक्चुअली मेड फॉर द लार्ज सेट ऑफ डेटा वेयर इफ पॉपुलेशन मीन इज अननोन देन वी पॉपुलेशन वेरियंस इज अननोन देन वी विल अप्लाई द टी डिस्ट्रीब्यूशन टेस्ट। Now, if sample size is less than 30, the values of S square fluctuates considerably from sample to sample. And the distribution of values X minus mu, ये एक formula है, वही formula है जो कि T distribution का formula है, which is, मैं आपको थोड़ा सा clearly लिखकर बता दूँ तो आपको समझ में आ जाएगा, X bar minus mu over S over under root N, SQRT, बेसिकली ये फॉर्मूला है टी डिस्ट्रीब्यूशन का। अगर हमारे पास टी अगर हमारे पास एन जो है विच इज द सैम्पल साइज अगर एन हमारे पास 30 से छोटा है मतलब उसके अंदर जो वैल्यूज हैं वो 30 से कम एग्जिस्ट करती है तो इसका मतलब है हमारे पास एक बहुत छोटा सेट ऑफ डेटा है मतलब 15 16 18 20 या 22 वैल्यूज का डेटा है। उस पर अगर हमारे पास पॉपुलेशन वेरियंस अननोन होता है तो इस तरह से जो एस स्क्वायर है मीनिंग जो सैंपल वेरियंस है वो बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट होता है। इट इज ऑलवेज एंड ऑलवेज फ्लक्चुएटिंग बिकॉज ऑफ द स्मॉलर सेट ऑफ वैल्यूज। कंसिडर कर लें एक एग्जाम्पल कि अगर हमारे पास एक डेटा है जिसपे हमने वेट्स ऑफ स्टूडेंट्स को एनालाइज किया है और स्टूडेंट्स के का जो नंबर है दैट इज 20 इन अ क्लासरूम। अब उसके अंदर जो वेरिएबिलिटी है वेट्स की वो रिवॉल्व करेगी इन द मीन ऑफ 20 स्टूडेंट्स। जो भी 20 स्टूडेंट्स हैं उनके मीन के साथ जितनी भी डेविएशन लाए कर रही हैं उसके अंदर ही कहीं पर वेरिएंस लाए कर रहा होगा इफ यू टेकिंग दैट पॉपुलेशन। लेकिन अगर हमारे पास सैंपल का साइज बड़ा हो जाता है इंस्टेड ऑफ 20 वी आर टेकिंग से फॉर एग्जाम्पल 40 और 60 ऑब्जर्वेशंस तो इन ऑब्जर्वेशंस के अंदर जो मीन है उसके साथ उसके कंपैरेटिवली उसके कॉरिस्पॉन्डिंगली सॉरी जो वेरिएशन है वो कंपैरेटिवली कम हो जाती है। अब जब वेरिएशन कम हो जाती है तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास एस स्क्वायर जो है वो मल्टीपल सेट्स ऑफ डेटा के अंदर बहुत डिफरेंट वैल्यू नहीं देगा। अगर वो बहुत डिफरेंट वैल्यू नहीं दे रहा तो इसका मतलब ये है कि हम एक अच्छा एस्टिमेट क्रिएट कर सकते हैं इफ एन इज ग्रेटर देन 30।
तो इसलिए हमने टी डिस्ट्रीब्यूशन को के कॉन्सेप्ट को आइडेंटिफाई किया है और हमने पिक किया है ये कॉन्सेप्ट कि अगर हमारे पास एन की वैल्यू 30 से लेस है तो उस केस में जो एस स्क्वायर है वो फ्लक्चुएट करता है बहुत ज़्यादा, मतलब जो सैम्पल वेरिएंस है वो सैम्पल टू सैम्पल बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करता है, और इस तरह से जो डिस्ट्रीब्यूशन है एक्स माइनस म्यू इंटू एस ओवर सिग्मा अंडर रूट एस ओवर अंडर रूट एन की, वो एक स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन शो नहीं करती। मतलब कि अगर हम इस रेशो को एनालाइज करें तो ये जो रेशो हमारे पास आएगा ये एक स्टैंडर्ड नॉर्मल रेशो शो नहीं करेगा अगर एन 30 है। इसी वजह से हमने टी को आइडेंटिफाई किया है। हमने कंसिडर किया था कि जेड जो है दिस इज इक्वल्स टू एक्स बार माइनस म्यू ओवर सिग्मा ओवर अंडर रूट एन। यहाँ पर जो सिग्मा है वो डिस्क्राइब कर रहा है स्टैंडर्ड डेविएशन पॉपुलेशन भी पॉपुलेशन का। यहाँ पर सिग्मा पॉपुलेशन का स्टैंडर्ड डेविएशन शो कर रहा है और हमने ये एंटिसिपेट किया था कि ये एक स्टैंडर्ड नॉर्मल रेशो है, ये एक स्टैंडर्ड रेशो है जिसकी बेसिस के ऊपर हमने कंप्यूट की थी वैल्यूज टेबल के साथ, और वहां से हमने एस्टिमेट किया था कि ये पर्टिकुलर वैल्यू नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के कर्व के अंदर कहाँ पर लाया करती है और कौन सी वैल्यू शो करती है इफ मीन इज गिवन टू अस। आई शुड रेज इट फर्स्ट, दैट इज समथिंग विच शोज द मीन, और यहाँ से हमें आइडेंटिफाई हो जाता है कि कितनी कितना परसेंट डेटा जो है, या अगर हमने एनालाइज करना हो डेटा को तो ये वाला जो पोर्शन है ये हमें आइडेंटिफाई करा देगा कि इस पर्टिकुलर लाइन से अगर हमने इस राइट हैंड साइड के ऊपर डेटा कलेक्ट करना है, डेटा मेजर करना है, तो वो कितना परसेंट कॉन्फिडेंस इंटरवल के अंदर लाइक करता है, वो कितना परसेंट हमारे डिजायरेबल एरिया के अंदर लाइक करता है, या वो क्या फिगर शो कर रहा है, तो दैट इज समथिंग विच इज द एस्टिमेट ऑफ अवर स्टैंडर्ड रेशो। लेकिन अगर हमारे पास एन की वैल्यू लेस देन 30 एग्जिस्ट करती है तो उसके सैम्पल वेरियंस के अंदर बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन आती है, बहुत ज़्यादा वेरिएशन आता है, जिसके बेसिस के ऊपर हम टी को या एक्स बार माइनस म्यू ओवर सिग्मा ओवर अंडर रूट एन को एक स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का फंक्शन कंसिडर नहीं कर सकते। और अगर हमने इसे ये एक स्टैंडर्ड नॉर्मल फंक्शन कंसिडर नहीं किया तो इस तरह से हमारे पास जो रिजल्ट आएगा वो बहुत बैड एस्टिमेट होगा ओवरऑल पॉपुलेशन के ऊपर। सो देयरफॉर वी यूज्ड टी डिस्ट्रीब्यूशन और स्टूडेंट टी डिस्ट्रीब्यूशन इन हाइपोथेसिस टेस्टिंग ऑफ नॉर्मल जेड डिस्ट्रीब्यूशन विद मल्टीपल कॉन्फिडेंस इंटरवल्स। अब यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो कि एनालाइज करने वाली है वो ये है कि जब हम हाइपोथेसिस टेस्टिंग करते हैं तो हाइपोथेसिस टेस्टिंग का बेसिकली पर्पज ये होता है कि हमारे पास जो भी मीन आया है वैल्यूज का वो या तो इक्विवेलेंट टू जीरो होगा, ठीक है, हम कंसिडर करेंगे या तो वो जीरो के इक्विवेलेंट है जो हमें नल हाइपोथेसिस में डिस्क्राइब करते हैं, या वो जीरो के इक्विवेलेंट नहीं है। अगर वो जीरो के इक्विवेलेंट नहीं है तो वो या तो जीरो से बड़ा है या जीरो से छोटा है, ठीक है। तो ये हमारे पास एक नल हाइपोथेसिस एग्जिस्ट करता है। उसके बाद नल हाइपोथेसिस के बाद जब हम डिस्क्राइब करते हैं अपना कॉन्फिडेंस इंटरवल या लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, तो लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस में हम देखते हैं कि हमारी जो एस्टिमेट्स हैं पॉपुलेशन की, जो सैम्पल जो एस्टिमेट्स क्रिएट कर रहा है पॉपुलेशन के ऊपर, वो या तो 90% एक्यूरेट है तो हम अप्लाई करेंगे 0.10 कॉन्फिडेंस इंटरवल, या वो 95% एक्यूरेट है जो एस्टिमेट्स सैम्पल ने लिए हैं पॉपुलेशन के, वो 95% एक्यूरेट है तो वहां पर हम 0.05 कॉन्फिडेंस इंटरवल लेंगे। सिमिलरली या हम कंसिडर करते हैं कि 99% हमारी जो सैम्पल एस्टिमेट्स हैं वो पॉपुलेशन एस्टिमेट्स को शो कर रहे हैं, या जो हमारे सैम्पल हैं वो पॉपुलेशन के 99% एक्यूरेसी को शो करता है, तो उस केस में हम 0.01 कॉन्फिडेंस इंटरवल लेंगे। तो इस तरह से हमारे पास जब हम अप्लाई करते हैं हाइपोथेसिस टेस्टिंग तो हम एनालाइज करते हैं कि ये जो डेटा सेट हमारा सैम्पल में रिप्रेजेंट हो रहा है उसका मीन और वेरिएंस कितने हद तक पॉपुलेशन का मीन और वेरिएंस शो कर रहा है। हमने लास्ट लेक्चर में ये चीज़ एनालाइज की थी कि जो पॉपुलेशन का मीन और वेरिएंस है, जो पॉपुलेशन का मीन है वो सैम्पल के मीन के इक्विवेलेंट होगा, दैट इज एक्स बार शुड बी इक्वल टू म्यू। ये हमने जेड डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर एनालाइज किया था।
कि x बार इस शुड बी इक्वल्स टू म्यू, या हमने कंसिडर किया था कि x बार माइनस म्यू शुड बी इक्वल टू जीरो. इसका मतलब ये है कि x बार की और म्यू की वैल्यू सिमिलर है, और x बार शो करता है हमें पॉपुलेशन मीन, वेयर एज म्यू शोज सैंपल मीन. जब हम इसको अप्लाई करते हैं स्टैंडर्ड डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर या कर्व के ऊपर नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के, दैट इज द नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व, डू नॉट कंसिडर दिस लाइन. सो अगर हमारे पास नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का ये कर्व है, तो हमारे पास मीन विल रिमेन द सिमिलर वन. मीन हमारे पास सेंट्रल टेंडेंसी को ही शो करेगा, लेकिन इस कर्व की स्क्यूनेस और इसका जो डेंसिटी है वो समहाउ चेंज हो सकती है विद द चेंज इन वेरिएशंस, और चेंज इन वेरिएंस की वजह से इसकी जो हाइट है या इसके जो फैलाव है वो चेंज हो सकता है, क्योंकि स्टैंडर्ड डेविएशन हमारा कर्व की डायरेक्शन नहीं बल्कि उसकी पोजिशनिंग को चेंज अफेक्ट करता है. तो मीन जो है वो हमारा सिमिलर ही रहेगा, लेकिन हमारा जो कर्व की फ्लैटनेस या उसकी स्क्यूनेस है या उसकी जो हाइट है वो चेंज हो सकती है विद द चेंजेस इन स्टैंडर्ड डेविएशन. सो दैट इज समथिंग व्हिच इज अप्लाइड इन नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन एज वेल एज इन द कॉन्फिडेंस इंटरवल ऑफ हाइपोथेसिस टेस्टिंग. दिस इंडिविजुअल जो आपको यहाँ पर नजर आ रहे हैं अपनी स्लाइड के अंदर, ये वो साहब है जिन्होंने टी डिस्ट्रीब्यूशन का कॉन्सेप्ट स्टैट्स की हिस्ट्री में प्लेस किया. Now, why this particular individual is having very much importance in statistical history is because that he was working in somewhere in a publishing company. The person who was working in a publishing company, and his name is Gossett William Selle. Or 1908 ke andar isne ek paper publish kiya. जिसमें इन विच ही डिराइव एन इक्वेशन ऑफ प्रोबेबिलिटी और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टी. ये जो इक्वेशन आपने अभी देखी है, टी इज इक्वल्स टू एक्स बार माइनस प्यू ओवर सिग्मा ओवर एस ओवर अंडर रूट एन, ये उसने एक इक्वेशन आइडेंटिफाई की कि जी सैम्पल अगर हमारे पास एन हमारे पास सैम्पल साइज अगर एन 30 के से बड़ा है या एन जो है वो हमारे पास 30 से बड़ा है, तो उस केस में हम अप्लाई कर सकते हैं सैम्पल वेरिएंस को या सैम्पल स्टैंडर्ड डेविएशन को अपने स्टैंडर्ड नॉर्मल रेशियो के अंदर, और वहां से हम डिजायरेबल रिजल्ट्स ले सकते हैं. लेकिन जो पेपर उसने पब्लिश किया जिसके अंदर उसने इक्वेशन डिराइव की थी, ही वॉज नॉट परमिटेड टू पब्लिश दिस पेपर. जो पेपर उसने लिखा जिसके अंदर टी डिस्ट्रीब्यूशन को उसने इंट्रोड्यूस किया, वो ही वॉज नॉट इक्वली रिसीव द चांस ऑफ पब्लिशिंग दैट पेपर, बिकॉज अकॉर्डिंग टू द आयरिश ब्रूरी द स्टाफ मेंबर्स ऑफ द कंपनी और द रिसर्चर्स ऑफ द कंपनी आर नॉट अलाउड टू पब्लिश देयर रिसर्च वर्क. लेकिन उसकी उसके काम के ऊपर भी रिस्ट्रिक्शन अप्लाई हो गए. बट व्हाट ही डिड इज कि उसने अपने नाम की बजाय एक और नाम से इस डिस्ट्रीब्यूशन को या इस पेपर के फंक्शन के इस पेपर के अंदर जो फंक्शन था उसको डिस्क्राइब किया, और उसने अपने नाम की बजाय जिस नाम के साथ इस डिस्ट्रीब्यूशन को या इस इक्वेशन को मार्केट में लॉन्च किया, वो नाम था स्टूडेंट का, कि स्टूडेंट के नाम से उसने ये इक्वेशन जो है ये मार्केट पे प्लेस की, और वहां से इसका पेपर जो है वो पब्लिश हुआ. एंड आफ्टर हिज डेथ हिज एफर्ट्स वर रिकॉग्नाइज्ड एंड हिज हिज इक्वेशन वाज देन बिकम अ वेरी वेरी रिसीव वेरी इंपॉर्टेंस हाई इंपॉर्टेंस इन द स्टैटिस्टिक्स फील्ड, और वहां से इसको फिर स्टूडेंट टी डिस्ट्रीब्यूशन या टी डिस्ट्रीब्यूशन का नाम देकर रिकग्नाइज किया गया. सो बेसिकली ही वॉज द पर्सन हु लेड द फाउंडेशन ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन एंड एनालाइज द वर्केबिलिटी एंड द एप्लीकेशन ऑफ द टी डिस्ट्रीब्यूशन. तो ही वॉज द पर्सन हु अज्यूम दैट द सैम्पल्स वर सिलेक्टेड फ्रॉम अ नॉर्मल पॉपुलेशन, एंड इफ द सैम्पल्स आर सिलेक्टेड फ्रॉम नॉर्मल पॉपुलेशन सो द सैम्पल शुड होल्ड the similar values or the similar characteristics which the population is having. Agar humne students ko for example pick kiya hai
मल्टीपल एक सेट ऑफ स्टूडेंट्स को हमने पिक किया है पॉपुलेशन के अंदर से, जिसके अंदर कायदे आज़म यूनिवर्सिटी के भी स्टूडेंट्स हैं, जिसके अंदर कॉमसेट्स के भी स्टूडेंट हैं, नस्ट और जैबिस्ट के भी स्टूडेंट्स हैं, और वहाँ से हमने इन कम्बिनेशन 100 स्टूडेंट्स को या 100 स्टूडेंट्स का सैम्पल पिक किया है. तो वो सारे कैरेक्टरिस्टिक्स जो स्टूडेंट्स के अंदर एग्जिस्ट करते हैं वही इस सैम्पल के अंदर भी एग्जिस्ट करेंगे, राइट. तो ये वाला एक कॉन्सेप्ट इसने आइडेंटिफाई किया कि जितने भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं पॉपुलेशन के वो इक्वली शो होते हैं सैम्पल के कैरेक्टरिस्टिक्स के अंदर. तो इफ फॉर एन इंस्टेंस वी आर अनअवेयर ऑफ द वेरिएशन बिटवीन द वेरिएंसेस और वेरिएशन बिटवीन द वैल्यूज ऑफ अपेयरिंग इन द पॉपुलेशन, वी माइट कैलकुलेट द सिमिलर वैल्यूज फ्रॉम द sample which we have taken from the said population. So हमने एक assumption जो है, जो restriction जो है normal distribution की, वो यहाँ पर खत्म कर दी है. अगर हम t distribution को analyze करें तो ये more or less normal distribution को या z distribution को ही show करती है, लेकिन और symmetrical होती है mean के. लेकिन जो problem इसमें आता है वो ये आता है कि जो मीन की वैल्यूज हैं वो समटाइम्स फ्लक्चुएट हो सकती हैं बिकॉज देर इज अ फ्लक्चुएशन इन वैल्यूज ऑफ वेरिएंस एज वेल. सो उस केस में समटाइम्स देर इज अ चेंज इन द पैरामीटर्स. जब हमारे पास पैरामीटर्स चेंज होते हैं एक्स बार और सिग्मा स्क्वायर, तो उस केस में जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का कर्व है उस पर कर्व की जो पोजिशनिंग है समटाइम्स दैट इज अफेक्टेड. तो अगर वो इफेक्ट हो रही है तो उस केस पे हम फिर अप्लाई कर सकते हैं कि जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है और टी डिस्ट्रीब्यूशन है उनमें एक मेजर वेरिएशन एग्जिस्ट करता है. यहाँ पर से एक एग्जांपल हम कंसिडर करते हैं कि यू ड्रॉ सैंपल ऑफ 25 अडॉप्टेड चिल्ड्रन. यू आर इंटरेस्टेड इन वेदर दे आर डिफरेंट फ्रॉम जनरल पॉपुलेशन ऑन एन आई क्यू टेस्ट विच इज म्यू इज इक्वल टू 100 एंड सिग्मा इज इक्वल टू 15. द मीन फ्रॉम योर सैंपल इज 108. वॉट इज द नल हाइपोथेसिस? अब जो नल हाइपोथेसिस है वो डिस्क्राइब करता है पॉपुलेशन सॉरी सैंपल मीन विच इज इक्वल्स टू 100 एंड टेस्ट दिस हाइपोथेसिस एट अल्फा इज इक्वल्स टू 0.05. अब अल्फा क्या चीज है? अल्फा यूज्ड टू डिस्क्राइब दैट द कॉन्फिडेंस इंटरवल इज 95%. जब हम हाइपोथेसिस टेस्टिंग करते हैं तो हमारे पास बेसिकली 5 स्टेप्स होते हैं, जिसमें से 4 स्टेप्स जो है वो कैलकुलेटिव स्टेप्स होते हैं और 5th स्टेप के अंदर हम कंक्लूजन्स ड्रॉ करते हैं. यहाँ पर जो हमने हाइपोथेसिस लिया है वो ये है कि सैंपल का जो मीन है, एक टेस्ट कंडक्ट हुआ है जिसके अंदर हमने एनालाइज किया है कि सैंपल मीन 100 है और इनके अंदर जो वेरिएशन है और वो है हमारे पास 15, दैट इज द स्टैंडर्ड डेविएशन. इफ द मीन फ्रॉम योर सैंपल इज 108, व्हाट इज द नल हाइपोथेसिस? तो यहाँ पर नल हाइपोथेसिस हमने कंसिडर किया है म्यू इज इक्वल्स टू पॉपुलेशन मीन इज इक्वल्स टू 100. हमने इसको टेस्ट करना है 95% कॉन्फिडेंस इंटरवल के ऊपर कि जो भी हमारे पास वैल्यूज आएंगी इस रिजल्ट से वो 95% एक्यूरेसी शो करती है पॉपुलेशन की. हमने डिस्कस करना है सैंपल की वैल्यूज को, लेकिन हमने उन सैंपल की वैल्यूज को अंडर द एस्टिमेट्स, अंडर द गुड एस्टिमेट्स रन करना है पॉपुलेशन के ऊपर. तो सैंपल की वैल्यूज के अंदर या सैंपल से जो हमने एस्टिमेट्स उठाए हैं या जो पैरामीटर्स उठाए हैं वो कितने परसेंट एक्यूरेट रिजल्ट्स शो करते हैं पॉपुलेशन का, तो यहाँ पर हमने अल्फा को कॉन्फिडेंस इंटरवल के लिए यूज किया है विच इज 95% एंड इट शोज 0.05 वैल्यू, जो कि 0.05% एरर मार्जिन है इसके अंदर, या 0.05% हम समझ सकते हैं कि वेरिएशन हो सकता है पॉपुलेशन का सैंपल की वैल्यूज के साथ. थर्ड स्टेप में हम अज्यूम करते हैं कि एच नॉट टू बी करेक्ट, फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ ऑब्टेनिंग अ सैंपल मीन दैट डिफर्स फ्रॉम म्यू बाय एन अमाउंट दैट इज लार्जर एंड लार्जर than what was observed. And in fourth step, we take a decision that rather we are accepting H naught or rejecting H naught. Agar hamare paas, if the values of the population are greater than, are equivalent to 100, ya jo agar hamara null hypothesis accept ho jata hai, to hum apne alternate hypothesis ko reject karte hain. Alternate hypothesis जो है वो H1 से describe होता है, जो show करता है कि H1 जो है कि mu जो है वो 100 की equivalent नहीं है. H0 describe या null hypothesis describe करता है
कि कोई फर्क नहीं पड़ना वैल्यूज के ऊपर, तो हमारे पास म्यू 100 की इक्वल आया है. एच वन डिस्क्राइब करता है कि अगर कोई कुछ फैक्टर्स जो है वो उसमें इंटरफेयर करते हैं, तो उस बेसिस के ऊपर जो म्यू है वो 100 की इक्विवेलेंट नहीं है. अगर म्यू 100 की इक्विवेलेंट नहीं है तो जो हमारी कैलकुलेटेड वैल्यूज होंगी, अगर वो 0.05 से बड़ा डेटा शो करती है, तो उस केस पे हम एच वन को रिजेक्ट कर देंगे और अदर हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लेंगे. अदरवाइज वी विल बी एक्सेप्टिंग एच वन एंड रिजेक्टिंग एच नॉट. कॉन्फिडेंस इंटरवल और हाइपोथेसिस टेस्टिंग को हम इंशाल्लाह डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी हमारा फोकस जो है वो टी डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर होना चाहिए कि टी डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ पर हमें हेल्प करता है हाइपोथेसिस टेस्टिंग के अंदर. तो बेसिकली जो टी डिस्ट्रीब्यूशन है वो हमें आइडेंटिफाई करता है वो एरिया जहाँ पर जिसकी बेसिस के ऊपर हमने एच नॉट को एक्सेप्ट करना है और एच वन को रिजेक्ट करना है. So in step 1, state the statistical hypothesis H naught to be tested, that is H naught is equals to mu by is equals to 100. In step 2, we have identified the degree of risk of a type 1 error, that is the risk of incorrectly concluding that H naught is false when it is true. Type 1 error ye hota hai ki agar hamare paas H naught galat hai, matlab H naught accepted nahi hai, lekin humne usse accept kar diya. ये टाइप वन एरर है. सिमिलरली टाइप टू एरर भी होता है, और टाइप टू एरर एच वन की ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस को शो करता है कि हमने एक्सेप्ट कर लिया है एच नॉट को जबकि एच वन हमें राइट वैल्यूज शो कर रहा था. तो उस केस में टाइप टू एरर जो है वो नोट डाउन होता है. जब भी हम टी डिस्ट्रीब्यूशन या जेड डिस्ट्रीब्यूशन रन करते हैं तो हमारे पास टाइप वन और टाइप टू एरर्स का मार्जिन होता है. That is why it is important to learn about type 1 and type 2 errors. But what are they actually and how we can apply this, we will be touching them in our future lectures. Yahan par jo important cheez analyze karne wali hai wo ye area hai, which is z is equals to x bar minus mu over sigma x square, or t distribution is equals to x bar minus mu s of x bar. और s of x bar is equals to s over under root n. यहाँ पर जो t distribution है वो actually जो इस form में exist करेगा वो x bar minus mu over s over under root n की form में है. अब ये जो distribution हमारे पास exist कर रही है, this basically shows that the numerator of normal distribution as well as the numerator of t distribution is the similar one. In dono mein ke numerators mein koi difference nahi hai. Agar inke numerators mein difference nahi hai to uska matlab ye hai ki definitely jo denominator hai wo major difference create kar raha hai, aur wo major difference definitely sigma aur s ka hai. Sigma mein humne baat ki thi population standard deviation ki, lekin yahan par hum sample standard deviation ki baat kar rahe hain, which is s, और विच इज डिपेक्टेड थ्रू एस ओवर अंडर रूट एन. यानी कि स्टैंडर्ड डेविएशन हमारा सैंपल का स्टैंडर्ड डेविएशन, और उसको हमने उसको उसकी रेशियो ली है विद द सैंपल साइज ऑफ एन. सो दैट इज समथिंग विच डिस्क्राइब्स द टी वैल्यू विच इज मोर स्ट्रांगली डिस्ट्रीब्यूटेड, विच इज मोर स्ट्रांगली कंसिडर्ड इन द एज कम्पेयर टू दैट डिस्ट्रीब्यूशन. ये एक टेबल ये ग्राफ हमने उठाया है जो कि डिस्क्राइब कर रहा है टी डिस्ट्रीब्यूशन को विद 1, 5 एंड 25 डिग्रीज ऑफ फ्रीडम एंड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन. नाउ जस्ट लुक एट द कर्व, और इस कर्व से हमें दो तीन चीजें पता लगेगी और वो क्रिएट करेगी डिफरेंस बिटवीन जेड एंड टी डिस्ट्रीब्यूशन कि कहाँ पर जेड डिस्ट्रीब्यूशन की एप्लीकेशन हमें नजर आ रही है और किस जगह पर हमें टी डिस्ट्रीब्यूशन की एप्लीकेशन नजर आ रही है. तो इन टी डिस्ट्रीब्यूशन इट्स अ फैमिली ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन वेरिंग बाय डिग्री ऑफ फ्रीडम, वेयर डिग्री ऑफ फ्रीडम और डी एफ इज इक्वल टू एन माइनस एन. एट डी डिग्री ऑफ फ्रीडम इन्फिनिटी बट एट स्मॉलर देन दैट द टेल्स आर फैटर. जैसे जैसे डिग्री ऑफ फ्रीडम बड़ी होती जाएगी, फैलती जाएगी, इंक्रीज करती जाएगी. अब डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या है एक्चुअली, बिफोर वी गो इन टू द डिटेल हमें थोड़ा सी बात करनी चाहिए डिग्री ऑफ फ्रीडम के ऊपर. तो डिग्री ऑफ फ्रीडम एक ऐसी वैल्यू है
जो कि हमें टेबुलेटेड वैल्यू में से नजर आती है, जो कि हमने टेबुलेट की, बिल्कुल इस तरह से जिस तरह से हमने जेड की वैल्यू टेबुलेट की थी, उसी तरह से हम टी की वैल्यू भी टेबल से एनालाइज करते हैं, उनको टेबुलेट करके देखते हैं. जो भी हमारे पास एन एग्जिस्ट करता है, फॉर एग्जाम्पल एन अगर हमारे पास 25 है, तो हम 24 वैल्यूज के ऊपर, यानी एन माइनस वन 24 वैल्यूज के ऊपर डिटर्मिन करते हैं अपना सैम्पल स्ट्रक्चर, या हम डिग्रीज ऑफ फ्रीडम जो है वो एन माइनस वन को कंसिडर करेंगे, विच इज 24. इसका मकसद ये है कि जब हम नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं तो वहां पर हम डिग्रीज ऑफ फ्रीडम की बात नहीं करते, वहां पर हम एज इट इज वैल्यूज उठा लेते हैं अपनी लोकेशन से जो कि टेबुलेटेड होगी. फॉर एग्जाम्पल अगर हमने 0.56 को देखना है, तो हम फिफ्थ वैल्यू को सिक्स्थ कॉलम के अंदर देखेंगे, फिफ्थ रो को और फिफ्थ सिक्स्थ कॉलम को हम मैच करेंगे, और वो जो भी वैल्यू होगी हम उसको एज इट इज उठा लेंगे. लेकिन जब हमने टी डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ा है और हम सिंगल टेल की बात करते हैं, देर इज अ कॉन्सेप्ट ऑफ टू टेल सिंगल टेल डिस्ट्रीब्यूशन इज वेल. जो सिंगल टेल या वन टेल डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें हम डेटा को कंसिडर करते हैं कि वो एक ही हेड के ऊपर लाए कर रहा है, जिस तरह से शो हो रहा है. इसका मतलब ये है कि अल्फा की जो भी वैल्यू है हम उसे कंसिडर करेंगे. इफ अल्फा इज शोइंग 0.05, इफ अल्फा इज कंसिडर्ड एज 0.05, हमने कॉन्फिडेंस इंटरवल उठाया है, तो इसका मतलब यह है कि 95% एक्यूरेसी हमारे रिजल्ट्स में एग्जिस्ट करेगी. अब वो 95% एक्यूरेसी डिस्क्राइब कर रही है एक्चुअली कि हमारे पास 0.05 इज अल्फा, जिसके अंदर से हमने डिटर्मिन की है वैल्यू अपनी स्टैंडर्ड रेशो की. अब जो भी स्टैंडर्ड रेशो आएगी उसको हम 0.05 में से माइनस करेंगे और देखेंगे कि कितना परसेंट एरिया जो है वो इस टेल के ऊपर शो हो रहा है. समटाइम्स वी वर्क ऑन टू टेल डिस्ट्रीब्यूशन. जब हमारे पास दो किस्म का डेटा है तो हम टू टेल डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर बात करेंगे, और टू टेल डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब यह है कि एट वन साइड वी आर इंटरेस्टेड इन डूइंग कि कितना परसेंट डेटा जो है वो कितना परसेंट एरिया जो है वो रहता है हमारा इस पॉइंट से कम, और कितने परसेंट एरिया हमारा इस पॉइंट से ज्यादा है. तो इफ यू आर इंटरेस्टेड इन डूइंग द एरियाज ऑफ एक्सट्रीम्स, तो वहां पर हमारे पास जो अल्फा है वो अल्फा डिवाइडेड बाय 2 की फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा. वी यूज टू टेक अल्फा डिवाइडेड बाय 2, दैट इज 0.05 डिवाइडेड बाय 2, व्हिच इज 0.025. जब आप इसका टेबल देखेंगे, अभी मैं आपको इसके टेबल की भी एक लुक दिखाती हूँ, दैट इज द टेबल. जब हम इसका टेबल एनालाइज करेंगे तो इसमें हमारे पास जो वैल्यूज डिस्क्राइब हो रही है वो 0.05 में भी है और 0.025 के केस में भी एग्जिस्ट करती है, जो कि वन टेल और टू टेल टेस्ट को डिस्क्राइब करता है. डिग्री ऑफ फ्रीडम जो है ये हमने एक्सट्रीम लेफ्ट के ऊपर एनालाइज किया हुआ है, विच डिस्क्राइब्स वैल्यूज फ्रॉम 1 to 120, जिसमें 60 से लेकर 120 तक की जो वैल्यूज है वो हमारे पास अप्रॉक्सीमेट वेरी लार्ज सेट ऑफ डेटा है, और 120 से बड़ी वैल्यूज को हमने इन्फिनिट वैल्यूज कंसिडर किया है, जो जब हमारे पास एन का जो साइज है या जो सैम्पल साइज है वो बहुत बड़ा हो जाता है. इस केस में हमारे पास जो डिग्रीज ऑफ फ्रीडम एग्जिस्ट कर रहा है वो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 के नाम से एग्जिस्ट कर रहा है, और अदर एक्सट्रीम के ऊपर अगर आप एनालाइज करें या एक्स एक्सिस को एनालाइज करें तो इसके ऊपर हमें 0.20, 0.01, 0.05, 0.02 की वैल्यूज नजर आ रही है, विच शोज के जो लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस है वो सिंगल टेल्ड है या वन टेल्ड है. अगर वो टू टेल्ड होगा तो इसमें हम 0.025 को कंसिडर करेंगे, जब हमारे पास दोनों टेल्स का एरिया डिवाइडेड बाय 0.025 डिवाइडेड बाय 2 हो जाएगा, या 0.01 डिवाइडेड बाय 2 हो जाएगा, विच इज 0.001. तो इस तरह से हमारे पास जो वैल्यूज आएंगी वो हमें दोनों साइड्स के ऊपर, जो टेल के दोनों साइड्स के ऊपर वैल्यूज एग्जिस्ट करती हैं, उनका डेटा प्रोवाइड करेगी. तो लेट अस मूव टुवर्ड्स द एग्जांपल वंस अगेन कि यहाँ पर जो सॉलिड आपको कर्व नजर आ रहा है वो एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का कर्व है, जिसमें टी की वैल्यू जो है टेंड्स टू इन्फिनिटी. अगर हमारे पास जो डिग्री ऑफ फ्रीडम जो है वो 25 हो जाता है,
तो जो जो पोजीशन है कर्व की उसमें मीन तो सिमिलर ही रहेगा, लेकिन जो उसकी डेंसिटी है वो स्लाइटली फ्लैट हो जाएगी, जो आपको पार्शियल डॉटेड लाइन से नजर आ रही है। ये आपको जो इस डॉटेड लाइन से जो नजर आ रही है, इसका मतलब ये है कि ये वाली जो लाइन, ये वाला जो कर्व एग्जिस्ट कर रहा है, दिस इज फ्लैटर देन दी सॉलिड कर्व। अगर इसकी वैल्यू 5 हो जाती है, अगर हमारे पास डिग्री ऑफ फ्रीडम 5 हो जाता है, तो उस केस में हमारे पास इसके जो कर्व है ये मजीद फ्लैट हो जाएगा, और अगर ये 1 हो गया है तो इसकी पोजिशन मजीद फ्लैट हो गई है। जब ये इन्फिनिटी हो जाएगा, मतलब ये बिल्कुल फ्लैट हो जाएगा, तो उस केस में इट विल बिकम पैरेलल टू एक्स एक्सिस, जहाँ पर हमारा जो कर्व है वो कर्व की फॉर्म में नहीं बल्कि एक बार की फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। इसका मतलब ये होगा कि जो भी वैल्यूज है डिग्रीज ऑफ फ्रीडम की, वो डिटरमिन करती है टेल की पोजिशन। जो भी पोजिशन है हमारे कर्व की, उसकी उसकी फ्लैटनेस या उसकी हाइट या उसकी स्क्यूनेस, जिसे हम कहते हैं स्क्यूनेस को और फ्लैटनेस को, डिस्क्राइब करती है डिग्रीज ऑफ फ्रीडम। और डिग्री ऑफ फ्रीडम इज बेसिकली द सैम्पल साइज -1, दैट इज एन -1, विच डिपिक्ट्स द सैम्पल साइज। इसको हम एनालाइज करते हैं मुख्तलिफ किस्म की कॉन्फिडेंस इंटरवल्स के ऊपर, जो कि या तो 90% होगा, या जिसको हम 0.1 कंसिडर करेंगे, या वो 95% होगा, जिसे हम 0.05 कंसिडर करेंगे, और या वो 99% होगा, जिसे हम 0.01 कंसिडर करेंगे। इन तीनों केसेस में हम जिस केस को एनालाइज कर रहे हैं वो है वन टेल का केस, यानी कि हम टेल के एक साइड के ऊपर बात कर रहे हैं, कि टेल के जो भी मीन है उसके राइट साइड के ऊपर जो भी डेटा एग्जिस्ट कर रहा है उसका क्या रोल है या उसका क्या एस्टिमेट क्रिएट हो रहा है। लेकिन जब ये डेटा थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाता है और हम दोनों टेल्स की बात करते हैं, या हम दो सेट ऑफ डेटा की बात करते हैं जिसमें दो मीन्स और दो वेरियंसेस की एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो उस केस में जो हमारे पास कंसिडरेबल फिगर है वो बिटवीन द वैल्यूज लाया करता है। और बिटवीन के केस में वी यूज टू टेक अल्फा बाय 2, बिकॉज वी आर टेकिंग दी बोथ एंड्स अंडर कंसिडरेशन, एंड व्हेन वी आर टेकिंग बोथ एंड्स अंडर कंसिडरेशन वी आर डिवाइडिंग द मीन इनटू 2 इक्विवेलेंट पार्ट्स, एंड देन वी विल बी एनालाइजिंग कि इस रिजल्ट के अंदर क्या वेरिएशन आता है या क्या चेंज आता है। डिग्री ऑफ फ्रीडम जो है वो डिस्क्राइब होता है एन माइनस वन से, विच इज सैम्पल साइज -1। ये टेबल है जो हमें अभी हमने डिस्कस कर लिया है डिटेल में। अब हम ये एक एग्जाम्पल कंसिडर करते हैं। जिसके अंदर जो सैम्पल मीन है वो 54.2 है, और जो सैम्पल स्टैंडर्ड डेविएशन है वो शो कर रही है 2.4, where n is equals to 16. Do you think that this sample could have been drawn from a population where mu is equals to 50? अब यहाँ पर जो चीज़ डिस्कस हुई हुई है वो ये है कि जो सैम्पल साइज है उसकी वैल्यू 30 से कम है। अब अगर वो 30 से कम है तो इट इज़ नॉट शोइंग द राइट पिक्चर विच इज़ अप्लाइड इन द डिस्ट्रीब्यूशन। तो हम यहाँ पर डेफिनेटली जेड को ही अप्लाई करेंगे। तो डू यू थिंक दैट दिस सैम्पल कुड हैव बीन ड्रॉन फ्रॉम अ पॉपुलेशन विच इज म्यू इज इक्वल्स टू 50? के अगर म्यू हमारे पास 50 आता है, या मीन की वैल्यू हमारे पास 50 आती है, विच इज द पॉपुलेशन मीन, तो क्या ये जो सैंपल है ये राइटली डिपिक्ट करता है वैल्यूज को या नहीं? वेयर टी इज इक्वल्स टू एक्स बार माइनस म्यू ओवर एस ऑफ एक्स, और एस ऑफ एक्स इज इक्वल्स टू सिग एस ओवर अंडर रूट एन। तो द मीन ऑफ सैंपल 54.2 विद द स्टैंडर्ड डेविएशन 2.4 was significantly different from a hypothesized population mean of 50 with t degrees of freedom, that is 15. So 7.0 value I give in probability of occurrence is 0.001, meaning 99%. The mean of the sample 54.2, which is with the standard deviation 2.4, was significantly reliably different from hypothesized population mean of 50 with degree of freedom t15, 7, which is equals to 7, and where p is less than or equals to 0.001. यहाँ पर जब हमने tabulate किए values under this formula, तो जो हमारे पास टेबुलेटेड वैल्यूज आई हैं, उन वैल्यूज के अंदर हमने एक्स बार की बजाय हमने यहाँ पर 54.2 को मेजर किया, और यहाँ पर हमने जो टी को कैलकुलेट किया है, दिस इज टी इज इक्वल्स टू
54.2 minus 50 over 2.4 over under root 16, which will be equivalent to 4.2 over 2.4 over 4. यहाँ से हमारे पास जो भी वैल्यू आएगी उस वैल्यू को हम एनालाइज करेंगे वेयर अल्फा इज इक्वल्स टू 0.001. मतलब हमने कंसिडर किया है 99% कॉन्फिडेंस इंटरवल, और 99% कॉन्फिडेंस इंटरवल के अगेंस्ट हम 0.001 के अगेंस्ट इस वैल्यू को एनालाइज करेंगे प्रोबेबिलिटी के अंदर. और वो जो भी वैल्यू आएगी इफ इट इज 7 विच इज शोन, तो ये जो वैल्यू है ये एक्चुअली शो कर रही है कि सिग्निफिकेंटली रिलायबली डिफरेंट है हाइपोथेसाइज्ड पॉपुलेशन मीन ऑफ 50 विच इज इक्वल टू 7 फ्रॉम प्रोबेबिलिटी विद द प्रोबेबिलिटी ऑफ 0.001, कि जो हमारे पास एग्जिस्ट कर रहा है जो हमारे पास मीन आया है ये शो कर रहा है कि जो हमारे पास टी की वैल्यू आई है वो एक्चुअली बहुत ज्यादा वेरिएशन शो कर रही है हमारे पॉपुलेशन पॉपुलेशन वेरिएंस के साथ. तो जब भी हमारे पास एन एक छोटा नंबर है, तो हमने अभी पहले डिस्कस किया था कि जब भी हमारे पास एन एक छोटा नंबर होगा या एन से लेस देन होगा, तो उस केस में हमारे पास जो वैल्यूज आएंगी उनके अंदर सिग्निफिकेंट डिफरेंस एग्जिस्ट कर सकता है. लेकिन जो एन से बड़ी वैल्यू 30 से बड़ी वैल्यूज होगी, अगर हमारे पास सैम्पल साइज 30 से बड़ा हो गया है, तो उस केस में हमारे पास जो एस्टिमेट्स आएंगे वो कंपैरेटिवली वही एस्टिमेट्स होंगे जो पॉपुलेशन के एस्टिमेट्स होते हैं, इवन इफ यू आर कंडक्टिंग देम ऑन सैम्पल. इंटरवल एस्टिमेशन या हम कॉन्फिडेंस इंटरवल भी जिसे हम कहते हैं, तो हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं कि इंटरवल एस्टिमेशन या कॉन्फिडेंस इंटरवल जो है वो क्या चीज़ होती है. इज देयर अ रेंज ऑफ पॉसिबल वैल्यूज फॉर म्यू दैट यू कैन स्पेसिफाई ऑन टू विच यू कैन अटैच अ स्टैटिस्टिकल प्रोबेबिलिटी. क्या कोई ऐसी रेंज है म्यू की जिसको हम क्लोज कर सकते हैं स्टैटिस्टिकल प्रोबेबिलिटी के साथ? तो येस, देयर एग्जिस्ट विच इज द कॉन्फिडेंस इंटरवल. अब जो कॉन्फिडेंस इंटरवल है ये बेसिकली हमें एक टेल के ऊपर एग्जिस्ट हुए हुए पॉइंट्स को शो करता है. ये हमारे पास अगर नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का कर्व है, तो इसमें जो टेल के ऊपर या इस कर्व के ऊपर जो पोजिशन वैल्यूज हैं ये शो करता है. म्यू विल ऑलवेज बी लाइंग इन द सेंटर विच इज हेयर. अब इस म्यू को अगर हम इस व्यू को एनालाइज करें, तो हम ये सजेस्ट कर रहे हैं कि यहाँ पर जो एक्स बार की वैल्यू है, दिस इज टी ऑफ एस टी माइनस एस ऑफ एक्स, सॉरी एक्स एक्स बार माइनस टी ऑफ एक्स विच इज देयर, और एक्स बार प्लस टी ऑफ एस एक्स विच इज हेयर. अब ये जो दरमियान का एरिया है ये शो कर रहा है कॉन्फिडेंस इंटरवल. अगर तो जो भी वैल्यूज आती है हमारे पास म्यू की, वो या म्यू की वैल्यूज का मतलब ये है कि जो भी वैल्यूज हमारे पास इस कंप्यूटेशन के बाद आएगी, जो कंप्यूटेशन हमारी टी के फॉर्मूला की कंप्यूटेशन है, उस वैल्यू को जब हम एनालाइज कर लेंगे अपनी टेबुलेटेड वैल्यूज के साथ विद डिग्रीज ऑफ फ्रीडम, तो वहां से अगर हमारे पास जो वैल्यू एग्जिस्ट करती है वो इस इंटरवल के दरमियान में आती है, मतलब एक्स बार माइनस एस ऑफ टी ऑफ एस एक्स प्लस एक्स बार प्लस टी ऑफ एस एक्स के दरमियान में एग्जिस्ट करती है हेयर. इसी रेंज में अगर एग्जिस्ट करती है, तो इसका मतलब ये है कि हमने जो हाइपोथेसिस क्रिएट किया है, नल हाइपोथेसिस जो हमने डिराइव किया है, दैट इज द राइट वन, मीनिंग कि वी शुड एक्सेप्ट एच नॉट एंड रिजेक्ट एच वन. एच नॉट एक ऐसी सिचुएशन है जो कि हमने एज इट इज अप्लाई कर ली है विद द गिवन सिचुएशन. एच वन जो है वो उसी सिचुएशन का ऑल्टरनेट है, कि जो भी एक सिचुएशन एग्जिस्ट करी है उसका जो भी ऑल्टरनेट होगा वो डिस्कस हम करते हैं एच वन के अंदर. कॉन्फिडेंस इंटरवल
एनालिसिस हमें देता है कि जो गिवन सेट ऑफ वैल्यूज हैं वो कॉन्फिडेंस इंटरवल के रेंज में ही लाया करता है या उससे कहीं वेरी हो जाता है. अगर वो उससे वेरी होगा तो या तो वो इस लिमिट से, ये जो लिमिट हमें शो हो रही है, या तो वो इस लिमिट से बाहर आ जाएगा, इस वाली तरफ चला जाएगा, या वो इस लिमिट से राइट हैंड साइड की तरफ मूव कर जाएगा. वी आर कंसिडरिंग टू वैल्यूज, वन शुड बी नेगेटिव एंड वन शुड बी पॉजिटिव. या अगर वो नेगेटिव और पॉजिटिव नहीं भी होती तो वो मीन से एक वैल्यू छोटी होगी और एक वैल्यू बड़ी होगी. इस कंसिडरेशन के साथ हमारे पास जो भी फिगर आएगा उसको हम अल्फा बाय टू के अंदर एनालाइज करके देखेंगे, और अल्फा बाय टू की जो भी वैल्यू हमें टेबुलेशन में नजर आएगी विद द गिवन डिग्री ऑफ फ्रीडम विच माइट बी 14 इन दिस केस, जो अभी हमने डिस्कस किया था, तो उस केस में हमारे पास जो भी वैल्यू एग्जिस्ट करती है अगर वो इस रेंज के अंदर ही है, यहां पर कहीं पर लाया करती है, तो इसका मतलब यह है कि हम एक्सेप्ट कर रहे हैं एच नॉट को और रिजेक्ट कर रहे हैं एच वन को. बट इफ इट इज लाइंग इन द एक्सट्रीम्स, बिहाइंड द एक्सट्रीम्स, अगर वो एक्सट्रीम्स के बाहर निकल जाती है तो उस केस में हमने एच वन को एक्सेप्ट करना चाहिए और एच नॉट को रिजेक्ट कर देना चाहिए. यहाँ पर टी जो है वो डिस्क्राइब कर रहा है क्रिटिकल वैल्यू ऑफ टी अंडर द डिग्री ऑफ फ्रीडम एन माइनस वन फॉर टू टेल डिस्ट्रीब्यूशन टेस्ट, और एक्स बार डिस्क्राइब कर रहा है ऑब्जर्व वैल्यू ऑफ सैंपल, कि जो भी सैंपल की ऑब्जर्व वैल्यू है, जो कि गिवन वैल्यू है सैंपल की, वो शो कर रहा है. ये वैल्यूज हमें डेफिनेटली गिवन होगी. जब हम यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल को थोड़ा सा कंसिडर करते हैं कि अगर हमने प्रोबेबिलिटी आइडेंटिफाई करनी हो, इफ यू नीड टू आइडेंटिफाई प्रोबेबिलिटी ऑफ T, we need to identify probability of T which is minus 0.025 is less than T, which is the T distribution, which is less than T 0.05. It leaves an area. हमारे पास इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल के अंदर हम जिस एरिया को कंसिडर करना चाह रहे हैं वो ये है कि what is the probability that the area between 0.025 range and 0.05 is what? अगर हम इस एरिया को एनालाइज करना चाह रहे हैं तो यहाँ पर हम इसको कंसिडर करेंगे कि 1 माइनस जो भी वैल्यू है हमारे पास 0.05 की, उसको हम रिड्यूस कर देंगे, डिडक्ट कर देंगे 0.025 के अंदर से. तो यहाँ पर हमारे पास जो टोटल एरिया एग्जिस्ट करेगा अंडर द कर्व, इट विल बी 1 माइनस 0.05 माइनस 0.025. क्योंकि हम एंटिसिपेट करना चाह रहे हैं, क्योंकि हम एस्टिमेट करना चाह रहे हैं प्रोबेबिलिटी, दैट इज व्हाई वी आर टेकिंग 1 माइनस 0.05 माइनस 0.025, ताकि हमें पता लगे कि एरिया जो है टी का वो कितना परसेंट लाए कर रहा है अंडर द कर्व. और अगर हम इसकी एक्सट्रीम्स को हटा दें, एक्सट्रीम्स का मतलब ये है कि अगर हम इस पोजिशन के ऊपर कर्व की इस पोजिशन की बात कर रहे हैं और हम यहाँ पर कंसिडर कर रहे हैं 0.025 की वैल्यू, इफ दिस इज 0.025, तो हम अगर इस एरिया को माइनस कर दें, ये जो ये वाला जो एरिया है विच इज ऑब्वियसली अंडर द कर्व लेकिन वो 0.025 से छोटा है, अगर वो 0.025 से छोटे एरिया को भी हम गायब कर दें और 0.05 से बड़े एरिया को भी हम गायब कर दें, ये वाला जो एरिया, अगर हम इसको भी गायब कर दें तो जो रिमेनिंग एरिया है वो कितना बचेगा. तो दैट इज समथिंग दैट एरिया अंडर द कर्व इज इक्वल्स टू 1 अकॉर्डिंग टू द नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कैरेक्टरिस्टिक्स, कि एरिया जो है वो अंडर द कर्व 1 के इक्विवेलेंट शो करता है हमें वैल्यू. और जो हमारे पास जो वैल्यू हमने निगेट करनी है दैट इज दैट शुड बी लेस देन 0.025 एंड ग्रेटर देन 0.05. तो हमने यहाँ से जो वैल्यू डिटर्मिन की है दैट इज 1 माइनस 0.05 माइनस 0.025 विच इज इक्विवेलेंट टू 0.925. अब 0.925 का मतलब ये है कि जो भी एरिया है इन वैल्यूज के दरमियान में वो 0.925 है, और अगर हम 1 माइनस 0.925
डिटर्मिन करें, दैट विल बी 0.075. तो इतना थोड़ा सा एरिया, बहुत थोड़ा सा एरिया जो है वो एग्जिस्ट करता है 0.25 से कम और 0.05 से ज़्यादा. बाकी का जितना भी एरिया, जितनी भी रेंज हमारे पास टी की आ रही है, वो एग्जिस्ट करती है इन द गिवन मार्जिन और इन द गिवन नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का जो कर्व है, उसके उसके उसका जो एरिया है उसके अंदर वो हमें राइटली शो हो रही है. सिमिलरली अगर हमने एनालाइज करना हो कि एक वैल्यू है के की, या हमने डिपेक्ट करना हो कि एक वैल्यू है हमारे पास, प्रोबेबिलिटी हमने मालूम करनी है अगर के विच इज लेस देन टी, विच इज लेस देन -1.761. तो यहां से हमारे पास और कुछ इंफॉर्मेशन हमें एडिशनल भी गिवन है कि एन का जो साइज है वो 15 है और इसकी जो वैल्यू है वो हमारे पास शो हो रही है 0.045. कहने का मतलब ये है कि अगर हमारे पास दो टेल्स के ऊपर वैल्यूज गिवन है, एक एक हमारे पास नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का जो कर्व है उसकी दोनों साइड्स के ऊपर हमें वैल्यूज गिवन है. इनिशियली जो हमने एग्जांपल कंसीडर की थी उसमें हमने देखा था कि टी की वैल्यू है 0.025 लेफ्ट साइड के ऊपर और 0.05 राइट साइड के ऊपर है. अगर एक वैल्यू हमारे पास एग्जिस्ट नहीं करती विच इज के इन द गिवन एग्जाम्पल, लेकिन हमारे पास जो एरिया बिटवीन द कर्व है वो एग्जिस्ट कर रहा है विच इज 0.045, तो क्या हम एन की वैल्यू कैलकुलेट, क्या हम के की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं? तो यस, वी कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ के इन अ वे कि हमें पता है कि 1.76 जो है वो वैल्यू शो कर रही है 0.05 के ऊपर. ये वाली जो वैल्यू है ये शो कर रही है 0.05 के ऊपर, और ये वैल्यू डेफिनेटली 0.025 के ऊपर शो कर रही होगी, लेकिन हमें ये वाली चीज अभी तक क्लियर नहीं है. हमें ये पता है कि 0.05 के ऊपर जो वैल्यू शो हो रही है वो 1.76 है, और जितना पोर्शन जो है वो 1.76 से बड़ा है दिस इज 0.045. तो इस केस में अगर हमने के की वैल्यू को आइडेंटिफाई करना हो तो वो क्या होगी? दैट विल बी अंडर द डिग्री ऑफ फ्रीडम v इज इक्वल टू, अगर हम v को डिस्क्राइब करें n माइनस 1 विच शोज द डिग्री ऑफ फ्रीडम विच इज 15 माइनस 1 इज इक्वल टू 14. तो 14 के डिग्री ऑफ इंटरवल के केस में अगर हम कैलकुलेट करें, अगर हम वैल्यू देखें -1.761 के ऊपर अंडर 0.005 अल्फा, तो वो हमारे पास, अगर हमारे पास यहाँ पर गिवन है अल्फा इज इक्वल 0.005, यानी कि हमारे पास 95% चांस है कि ये वैल्यूज इसमें इस रेंज में एग्जिस्ट करती हैं, तो इस अंडर डिग्री ऑफ फ्रीडम 14 अगर हम 0.005 के अंदर टेबुलेशन के अंदर टेबल के अंदर वैल्यूज देखें, जो टेबल अभी मैंने आपको शो किया था, तो हमारे पास जो वैल्यू शो होती है दैट इज -2.977. वैल्यू जो शो हो रही है दैट इज 2.977. माइनस का साइन हमने इसलिए इसके साथ लगाया है क्योंकि जो के है वो एग्जिस्ट करता है लेफ्ट साइड ऑफ टेल के ऊपर. क्योंकि के लेफ्ट साइड ऑफ टेल को शो कर रहा है इसलिए उसकी वैल्यू डेफिनेटली नेगेटिव भी होगी विच इज लेस देन मीन. तो यहां से हमारे पास जो डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन आ गया है दिस इज वेरी मच क्लियर कि p इज -2.977 विच इज लेस देन t विच इज लेस देन 1.761 विच इज इक्वल टू 0.045. इस तरह से दो एग्जाम्पल्स की मदद से हमें ये पता लग गया है कि हमारे पास अगर एक वैल्यू टेल के ऊपर एग्जिस्ट करती है और दूसरी वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करती तो हम इसको किस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं, और अगर हमारे पास दोनों वैल्यूज एग्जिस्ट कर रही हैं कर्व के अंदर एग्जिस्ट कर रही है और हमें रेस्ट ऑफ द एरिया एंटिसिपेट करना है, रेस्ट ऑफ द एरिया मॉनिटर करना है, तो वो हम किस तरह से कर सकते हैं. ये ओवरऑल जो डोमेन हमें पता लग रहा है वो हमें पता लग रहा है सिंगल टेल के ऊपर, मतलब कि हमने एक साइड के ऊपर ही वैल्यूज अज्यूम की हुई है. अगर हमने दोनों साइड्स के ऊपर वैल्यूज अज्यूम की होंगी तो उस केस में हमारे पास अल्फा बाय 2 की कंसिडरेशन आएगी विच इज 0.025 जो कि हमने प्रीवियस केस में डिस्कस किया था. इस केस में हमने इसको 0.005 के केस में डिस्कस किया क्योंकि दोनों वैल्यूज नेगेटिव है, इसका मतलब ये है कि एक साइड के ऊपर ही टेल की एक साइड के ऊपर ही दोनों वैल्यूज शो हो रही हैं, और हमने डिस्क्राइब किया है कि कितना एरिया जो है वो इन दोनों टेल्स के लेफ्ट साइड के ऊपर एग्जिस्ट करता है विच इज 0.045.
टुडे व्हाट वी हैव डिस्कस्ड इज के हमने बात की है टी डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर, उसके एप्लीकेशन के ऊपर, और हमने डिस्कस किया है टी डिस्ट्रीब्यूशन को नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के साथ. एक थोड़ा सा ग्लिम्स अगर हम डिस्कस कर लें ओवरऑल, तो वो ये है कि हम टी डिस्ट्रीब्यूशन को या जेड डिस्ट्रीब्यूशन को एनालाइज करते हैं इन हाइपोथेसिस टेस्टिंग. हाइपोथेसिस टेस्टिंग स्टैट्स की एक बहुत मेजर फील्ड है जिसमें हम रिसर्चेबल डेटा के ऊपर या रिसर्चेबल टॉपिक के ऊपर कुछ डेटा कलेक्ट करते हैं, और उस डेटा को क्योंकि वो डेटा एक सैंपल शो कर रहा है पॉपुलेशन का, और उसको हम एनालाइज करते हैं कि ये जो पर्टिकुलर सैंपल हमने कलेक्ट किया है वो पॉपुलेशन के कैरेक्टरिस्टिक्स को राइटली शो कर रहा है या नहीं कर रहा. इस मकसद के लिए हम क्रिएट करते हैं ओवरऑल बात करते हैं हाइपोथेसिस टेस्टिंग की. हम टेस्ट करते हैं अपना हाइपोथेसिस कि वेदर द वैल्यू ऑफ मीन, क्योंकि पॉपुलेशन मीन और सैंपल मीन इक्विवेलेंट होता है, कि वेदर पॉपुलेशन मीन एंड सैंपल मीन की बेसिस के ऊपर जो वेरिएशन हमारे पास आया है सैंपल के अंदर वो सिमिलर वैल्यू शो कर रहा है पॉपुलेशन की या नहीं. और इस केस में हम तीन कॉन्फिडेंस इंटरवल्स के ऊपर बात करते हैं, जिसमें सबसे ज्यादा विविडली जो कॉन्फिडेंस इंटरवल यूज होता है वो 95% कॉन्फिडेंस इंटरवल है, विच इज 0.05. तो सिंगल टेल के ऊपर अगर हमने बात करनी हो तो हम 0.05 कॉन्फिडेंस इंटरवल के ऊपर डेटा को चेक करते हैं कि कितना परसेंट डेटा के अंदर एक्यूरेसी है कि वो इस इंटरवल, इस सेट कॉन्फिडेंस इंटरवल के अंदर लाए कर रहे हैं या नहीं कर रहा, और उसकी बेसिस के ऊपर हम एक्सेप्ट या रिजेक्ट करते हैं अपने हाइपोथेसिस को, विच इज नल और ऑल्टरनेट. हाइपोथेसिस टेस्टिंग के अंदर जो क्रिटिकल रीजन डिस्क्राइब होती है, जिस तरह आपने प्रीवियस एग्जांपल के अंदर एरिया अंडर द कर्व को डिटरमिन किया था कि वो क्रिटिकल रीजन है, जो क्रिटिकल रीजन है वो ये चीज डिटरमिन करती है कि किस तरह से जो कितने परसेंट जो टी की वैल्यू है या जो जेड की वैल्यू है वो डिस्क्राइब कर रही है प्रेजेंस ऑफ पॉपुलेशन वेरियंस इन द सेट सैंपल, के जो पॉपुलेशन कैरेक्टरिस्टिक्स है वो कितने परसेंट एक्यूरेटली डिस्क्राइब हुए हुए इस पर्टिकुलर सैंपल के अंदर. तो यही पर हमारी टी डिस्ट्रीब्यूशन की एप्लीकेशन एग्जिस्ट करती है. व्हेन एन इज ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 30 देन वी यूज टू अप्लाई टी डिस्ट्रीब्यूशन, अदरवाइज वी गो फॉर द जेड वन. हम नेक्स्ट लेक्चर में डिटेल में बात करेंगे हाइपोथेसिस टेस्टिंग के ऊपर कि बेसिकली हाइपोथेसिस टेस्टिंग क्या होती है, टाइप वन टाइप टू एरर्स क्या होते हैं, हाइपोथेसिस टेस्टिंग का डोमेन क्या है, मतलब किन किन एरियाज के अंदर हम हाइपोथेसिस टेस्टिंग कर सकते हैं, और हम कुछ एग्जांपल्स उठाएंगे मार्केट से या कुछ एग्जांपल्स उठाएंगे हम बिजनेस एनवायरनमेंट से, और उनकी बेसिस के ऊपर हम एनालाइज करेंगे कि किस किस्म के डेटा सेट के ऊपर या किस किस्म के किस किस्म की डेटा कंसिडरेशन के ऊपर हम हाइपोथेसिस टेस्टिंग करते हैं और उसके क्या रिजल्ट्स आते हैं और इन रिजल्ट्स की क्या एप्लीकेशन है. तो देयरफॉर इन हाइपोथेसिस टेस्टिंग जब हम क्रिटिकल रीजन को एनालाइज करेंगे तो हम यही कॉन्सेप्ट टी डिस्ट्रीब्यूशन के और जेड डिस्ट्रीब्यूशन के यूज करेंगे. तो दैट इज व्हाई दीज कॉन्सेप्ट्स आर वेरी मच इम्पॉर्टेंट इन हाइपोथेसिस टेस्टिंग एज वेल. तो अगर हम आई प्रोवाइड यू द हैंड आउट्स, जो हैंड आउट्स आपको शो कर रहे हैं टी और जेड डिस्ट्रीब्यूशन, उनकी एक्सरसाइजेस के अंदर आपको कुछ कॉन्सेप्ट्स नजर आएंगे जिसमें आपको पता लगेगा कि किस किस्म के हाइपोथेसिस के ऊपर हम किस किस्म के टेस्ट को अप्लाई कर सकते हैं और वो कौन से रिजल्ट्स शो करेगा. तो यूजुअली सिर्फ दो चीज़ें अपने माइंड में क्लियर कर लें सो फार कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन और टी डिस्ट्रीब्यूशन यूजुअली सिमिलर रिजल्ट्स शो करते हैं, हाइपोथेसिस के अंदर सिमिलर किस्म की एंटिसिपेशंस देते हैं, सिमिलर किस्म के इन्फ्लुएंसेस शो करते हैं, लेकिन डिफरेंस सिर्फ उस वक्त आता है जब हमारे पास पॉपुलेशन वेरिएंस अननोन हो, और उस केस में हम सैंपल वेरिएशन को या सैंपल वेरिएंस को या सैंपल स्टैंडर्ड डेविएशन को यूज करते हैं और वहां से हम वन टेल और टू टेल के ऊपर अप्लाई करते हैं रिजल्ट्स अंडर गिवन कॉन्फिडेंस इंटरवल, और फिर एंटिसिपेट करते हैं कि कितना परसेंट डेटा जो है वो रिवील कर रहा है पॉपुलेशन कैरेक्टरिस्टिक्स को और कितना परसेंट डेटा उससे रिलेटेड नहीं है. सो अगर डेटा हमारा रिलेट करता है तो हम हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट करते हैं, और अगर डेटा रिलेट नहीं करता तो हम हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करते हैं. बट ऑल दीज डिटेल्स वी विल बी कंसिडरिंग इन आर कमिंग लेक्चर, नेक्स्ट लेक्चर, इन लेक्चर 12. सो फार यू हैव टू रिवाइज योर कॉन्सेप्ट फॉर टी डिस्ट्रीब्यूशन एंड जेड डिस्ट्रीब्यूशन, सो दैट जब हम हाइपोथेसिस टेस्टिंग के ऊपर बात करें तो वो वाले कॉन्सेप्ट उसके अंदर यूटिलाइज हो जाएं और उसके अंदर एम्बिग्विटी ना रहे. That is all for tea distribution today. Hopefully you have enjoyed the lecture and hopefully the concept is well groomed with you.
So see you in the next lecture. Thank you so much for this time.